Okay, so with this, let us start today's lecture. Today we are going to continue with chapter number 13, kinematics of a particle, force and acceleration. And the topic which we are going to cover today is the last topic of this chapter, which is equation of motion, cylindrical components. Now, before starting today's lecture, just a little announcement regarding quiz number two. Quiz number two, आपका इंशाल्लाह next Tuesday वाली जो class है, उसमें होगा जो ट्यूसडे को आपकी 2 घंटे की क्लास होती है उसका सेकेंड आवर जो है नेक्स्ट ट्यूसडे को, कल वाला ट्यूसडे नहीं, नेक्स्ट ट्यूसडे जो 29th है उसको आपका क्विज नंबर 2 होगा. द टॉपिक मैं आपको बता दूं, इट इज़ गोइंग टू बी काइनेमेटिक्स ऑफ अ पार्टिकल इन टर्म्स ऑफ रेक्टेंगुलर कॉम्पोनेंट्स अलॉन्ग विद मोशन ऑफ अ प्रोजेक्टाइल. तो ये दो टॉपिक्स आपके क्विज नंबर 2 में शामिल होंगे जो कि नेक्स्ट ट्यूसडे को होगा. इस वीक हम कंटिन्यू करेंगे सिलेंड्रिकल कॉम्पोनेंट्स जो हम आज शुरू करेंगे, और इसी टॉपिक को जो है वो हम कल भी कंटिन्यू करेंगे. क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, इसके समझने में हमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, इसलिए इस वीक के कंप्लीट 3 घंटे हम इसी टॉपिक पे लगाएंगे. और इन केस के टाइम बचता है तो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द नेक्स्ट चैप्टर विच इज़ वर्क एंड एनर्जी एज वेल. ओके, जस्ट अ क्विक रिव्यू ऑफ लास्ट वीक लेक्चर. इन दिस चैप्टर वी स्टार्टेड विद इक्वेशन ऑफ मोशन विच इज बेसिकली समेशन एफ इक्वल टू एम ए. At the start of this chapter, we wrote this equation of motion in terms of its rectangular components. That is, we resolved this force as well as acceleration into its components acting along x, y, and z axis. Then in the next topic, we applied the same equation of motion in terms of its normal and tangential components. That is, we resolved these forces and accelerations that are acting on a particle along the normal axis, tangential axis, and binormal axis. Now today's topic is very much similar to the previous two topics. That is, we are going to apply the same equation of motion, but we are going to write this equation of motion in terms of its cylindrical components, that is r, theta, and z components. The polar coordinates r and theta along with the third axis, which is the z axis. So we are going to rewrite this equation in terms of its cylindrical components. Now, as we have discussed in the previous, at the end of the previous lecture as well, that writing equation of motion or applying equation of motion in terms of cylindrical components is slightly complicated as compared to applying equation of motion in terms of x, y or anti axis. The reason being कि जब हम सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में इसको अप्लाई करते हैं तो आपके पास कुछ फोर्सेस होती हैं दैट आर एक्टिंग अलोंग द नॉर्मल एक्सिस, इसके अलावा कुछ आपके पास टेंजेंशियल एक्सिस के अलोंग फोर्सेस आ जाती हैं, वेट आपके पास नेगेटिव वाई एक्सिस के अलोंग एक्ट करता है, और इन तमाम फोर्सेज को यू नीड टू रिजोल्व ऑल दीज फोर्सेज अलोंग द आर एंड थीटा एक्सिस एंड जी एक्सिस. सो आपको एक साथ तीनों कोऑर्डिनेट सिस्टम्स को जो है वो डील करना पड़ता है. दैट्स वाई आपके पास जो इक्वेशन ऑफ मोशन है सिलेंड्रिकल कॉम्पोनेंट्स उसके जो है वो थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं. सो स्टार्टिंग विद टुडेज टॉपिक, हाउ टू यू आर गोइंग टू राइट द इक्वेशन इन टर्म्स ऑफ सिलेंड्रिकल कॉम्पोनेंट्स. सो फॉर दिस लेट अस कंसिडर अ पार्टिकल विच इज मूविंग अलॉन्ग अ कर्व पाथ एज शोन टू यू इन द फिगर. एट एनी पर्टिकुलर इंस्टेंट दिस पार्टिकल इज लोकेटेड एट पोजिशन पी एज शोन टू यू. एट दिस पोजिशन दिस पार्टिकल इज एक्टेड अपॉन बाई एन अनबैलेंस फोर्स which is being resolved into its components summation fr acting along radial axis, summation f theta which is acting along the transverse axis, and summation fz which is acting along the z axis. So the total unbalanced force summation f is being resolved into its components along r, theta, and z axis. So applying the equation of motion which is summation f vector equal to ma, and then resolving the force into its components along r, theta, and z, it would become summation fr ur plus summation f theta u theta plus summation fz uz. Similarly, the acceleration is also resolved into its components mar ur plus ma theta u theta plus maz uz. Since it is a vector equation, so this equation would be true only if its individual components on both sides of the equation are equal to each other. Therefore, equating the components along the radial axis would give you equation number 1, which is summation fr equal to mar. Similarly, equating the components along the transverse axis would give you equation summation f theta equal to ma theta, and similarly along the z axis it will give you summation fz equal to maz. Now if the particle is constrained to move within the r theta plane only, so agar ye particle planar motion kar raha hai, sirf motion r theta axis ke along ho raha hai, z axis involved nahi hai, so it means that there isn't going to be any acceleration along the z axis. Therefore, for the third equation, you can write summation fz equal to 0. This summation fz equal to 0 does not
इंडिकेट और डज नॉट रिप्रेजेंट के जी डायरेक्शन में कोई फोर्स एक्ट नहीं कर रही, रादर इट इज रिप्रेजेंटिंग के जी डायरेक्शन में कोई अनबैलेंस फोर्स एक्ट नहीं कर रही. इन अदर वर्ड्स, ऑल द फोर्सेज विच आर एक्टिंग अलॉन्ग जी डायरेक्शन आर बैलेंसिंग ईच अदर, देयरफॉर यू आर नॉट गोइंग टू गेट एनी मोशन अलॉन्ग द जी एक्सिस एंड द मोशन इज ओनली अलॉन्ग द आर एंड थीटा एक्सिस. सो जहां तक ताल्लुक इस थ्योरी का है या इस इक्वेशन का है, तो ये तो एग्जैक्टली सिमिलर है टू द टॉपिक जो कि हमने इससे पहले दो स्लाइड्स में कवर की हैं, इक्वेशन ऑफ मोशन अलोंग एक्स वाई एक्सिस एंड इक्वेशन ऑफ मोशन अलोंग एंटी एक्सिस. नाउ हाउ दिस इक्वेशन ऑफ मोशन इन सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स बिकम्स कॉम्प्लिकेटेड एज कंपेयर टू द प्रीवियस टू टॉपिक्स, उसके लिए थोड़ा सा हम करते ही हैं कि जिस तरह हमने लास्ट टाइम डिफाइन किया था, वी आर गोइंग टू इंसर्ट अ न्यू स्लाइड, अ ब्लैंक स्लाइड. आई होप दैट दिस ब्लैंक स्लाइड इज विजिबल टू ऑल ऑफ यू. हम करते क्या हैं कि वी आर गोइंग टू कंसिडर a particle which is moving along this say slotted path as shown to you in the figure. At any instant aapko is particle ki position dikhai gayi hai. Now this particle is moving along the slotted path under the action of an applied force which is a tangential force say represented by p which is being applied on this particle along the t axis. So ye wo applied force hai p jiske natije mein this particle is moving within the slot jo ki aapko show kiya gaya hai. Now in order to define the axis here, हम करते क्या थे कि r theta coordinates की अगर हम kinematics revise करें, तो this is the r axis which is being defined from some fixed origin O to the particle, और उसको हम extend करते थे, तो we are going to get the r axis. इसके मुकाबले में this is going to be the theta axis which is being defined perpendicular to the r axis, और इसका positive direction जो है वो r axis से counter clockwise direction में 90 degrees पे हम define करते थे. Then since we have an applied force P acting along the tangential axis, इसके अलावा आपकी नॉर्मल एक्सिस भी इन्वॉल्व है. वो नॉर्मल एक्सिस क्या होती है? इट इज गोइंग टू बी परपेंडिकुलर टू द टेंजेंशियल एक्सिस टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द कर्व. आपके पास नॉर्मल एक्सिस आ जाती है. ओके, नाउ व्हेन वी आर ड्राइंग द फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ दिस पार्टिकल, वी नीड टू आइसोलेट दिस पार्टिकल फ्रॉम द सराउंडिंग. इट मीन्स के हम इसके वो तमाम कनेक्शन जो सराउंडिंग्स के साथ हैं वो खत्म करेंगे. अब सबसे पहले हम अगर हम बात करें वेट की, तो द वेट ऑफ दिस पार्टिकल वुड बी एक्टिंग वर्टिकली डाउनवर्ड. तो वेट आपका वर्टिकली डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, विच इज़ द माइनस वाई एक्सिस या माइनस वाई एक्सिस की तरफ ये एक्ट कर रहा है. देन आप जब स्लॉट रिमूव करेंगे, आपके पास एक अदद नॉर्मल फोर्स आएगी विच वुड बी एक्टिंग अलोंग द पॉजिटिव एन एक्सिस, स्लॉट और पार्टिकल के कनेक्शन को जब आप रिमूव करेंगे. प्लस इस पार्टिकल और स्लॉट के दरमियान चूंकि फ्रिक्शन भी इन्वॉल्व है, तो आपके पास फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जो है वो एक्ट करेगी विच वुड एक्ट इन अ डायरेक्शन विच इज ऑपोजिट टू द पॉजिटिव टी एक्सिस या नेगेटिव टी एक्सिस की तरफ एक्ट करेगी. आपने इन तमाम फोर्सेस को जो पी एफ एन सी और डब्ल्यू हैं, इन तमाम फोर्सेस को रिजॉल्व करना है अलॉन्ग रेडियल एक्सिस इन ऑर्डर टू राइट समेशन एफ आर. इसी तरह आपने इनको ट्रांसवर्स एक्सिस के अलॉन्ग रिजॉल्व करना है. सो इन ऑर्डर टू रिजॉल्व दीज फोर्सेज अलॉन्ग द आर एन थीटा एक्सिस, इट इज नेसेसरी कि आपके पास ये एंगल मौजूद होना चाहिए जिसको हमने, अगर आपको याद हो लास्ट टाइम, एंगल साई की बात की थी, विच इज द एंगल बीइंग डिफाइंड टू यू दैट एग्जिस्ट बिटवीन द टेंजेंशियल एंड आर एक्सिस. सो अनलेस एंड अंटिल यू डिटरमिन दिस एंगल साई, यू वुड नॉट बी एबल टू रिजॉल्व दीज फोर्सेज अलॉन्ग द आर एंड थीटा एक्सिस. सो द मेजर थिंग हेयर इज हाउ टू डिटरमिन दिस एंगल साई, बिकॉज जब तक आपको साई नहीं मिलता, आप पी फ्रिक्शन फोर्स और एन सी को रिजॉल्व नहीं कर पाएंगे अलॉन्ग द आर एंड थीटा एक्सिस. और जब आप रिजॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो फिर आप ये समेशन एफ आर और समेशन एफ थीटा, ये इक्वेशन ऑफ मोशन जो है वो अप्लाई नहीं कर सकेंगे. सो हाउ यू आर गोइंग टू डिटरमिन दिस एंगल साई विच इज बीइंग डिफाइंड टू बी द एंगल बिटवीन द आर एक्सिस एंड टी एक्सिस. सो आई होप कि ये चीज समझ आ गई है. देखो साई क्यों इंपॉर्टेंट है. ओके, नाउ हाउ यू आर गोइंग टू डिटरमिन दिस एंगल साई, द डायरेक्शन ऑफ एन एंड एफ, जिस तरह अभी हमने बात की थी, लास्ट पॉइंट अगर हम देखें, द डायरेक्शन ऑफ एन एंड एफ कैन बी स्पेसिफाइड रिलेटिव टू द रेडियल कोऑर्डिनेट बाय कंप्यूटिंग दिस एंगल साई विच इज डिफाइंड टू बी द एंगल बिटवीन द एक्सटेंडेड रेडियल लाइन, ये जो आपकी एक्सटेंडेड रेडियल लाइन है, एंड द टेंजेंट एक्सिस एट दैट पॉइंट. सो ये हम एंगल साई जो है उसको डिफाइन करते हैं टू बी द एंगल बिटवीन द आर एंड टी एक्सिस, ताकि आपके पास जो फोर्सेज टी और एन एक्सिस के अलॉन्ग एक्ट करी हैं, उनको आप आर और थीटा एक्सिस के अलॉन्ग रिजॉल्व कर सकें. नाउ हाउ यू आर गोइंग टू डिटरमिन दिस एंगल साई, इन ऑर्डर टू डिटरमिन दिस एंगल साई, कंसिडर दिस फिगर विच इज शोन टू यू. दिस एंगल साई कैन बी ऑब्टेन्ड बाई नोटिंग दैट वेन द पार्टिकल, अगेन इट इज एन अप्रोक्सीमेट मेथड, सो इट कैन बी, दिस एंगल साई कैन बी डिटरमिन बाई नोटिंग दैट वेन द पार्टिकल इज डिसप्लेस्ड फ्रॉम दिस पॉइंट
to say this point, that is, it has traveled a distance ds along this curve. The component of displacement along the radial direction is this component, which is termed as dr, whereas the component of displacement along the transverse direction, जिसको मैं से इस ब्लू लाइन से डिनोट करता हूँ, तो दिस इज द कंपोनेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट अलोंग द ट्रांसवर्स डायरेक्शन. दिस कंपोनेंट इज बेसिकली आर साइन ऑफ डी थीटा. एंड फॉर स्मॉलर वैल्यूज ऑफ थीटा, वी नो दैट साइन ऑफ डी थीटा इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू डी थीटा. सो वी कैन राइट दैट दिस कंपोनेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट अलोंग द ट्रांसवर्स डायरेक्शन इज बेसिकली आर डी थीटा रादर देन आर साइन ऑफ डी थीटा, बिकॉज वी आर कंसिडरिंग वेरी स्मॉल टाइम इंटरवल in which delta t approaches to zero. At one instant, this particle is located here. At the very next instant, when delta t approaches to zero, this particle is located to the next instant. So, हम बात कर रहे हैं उस छोटे से instant की, जिसमें ये particle जो है, वो move कर गया है from its current location to a new location, जिसमें आपका angle जो substand हो रहा है, वो d theta है. So, since this component of displacement along the vertical direction is r sine of theta, and for smaller values, this can be written as r डी थीटा. तो ये वो कॉम्पोनेंट है जिसकी हम बात कर रहे हैं. ओके, नाउ इन ऑर्डर टू डिटर्मिन दिस एंगल साई, अगर हम इस अप्रोक्सीमेट राइट एंगल ट्राइंगल को देखें, सो वी आर टॉकिंग अबाउट दिस एंगल साई एंड टॉकिंग अबाउट दिस अप्रोक्सीमेट राइट एंगल ट्राइंगल. सो वी आर टॉकिंग अबाउट दिस अप्रोक्सीमेट राइट एंगल ट्राइंगल, जिसमें हमने कहा कि ये आपके पास डिस्प्लेसमेंट अलॉन्ग द रेडियल डायरेक्शन डी आर है, और अलॉन्ग द ट्रांसवर्स डायरेक्शन दिस डिस्प्लेसमेंट इज आर डी थीटा है. नाउ सिंस दिस इज एंगल साई, सो अकॉर्डिंगली दिस एंगल वुड आल्सो बी अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू साई. सो हम लिख सकते हैं कि ये आपके पास वो एंगल साई है. सो एज पर आवर अंडरस्टैंडिंग, टेंजेंट साई जो है वो क्या होता है? टेंजेंट किसके बराबर होता है? टेंजेंट इज बेसिकली परपेंडिकुलर ओवर बेस. सो परपेंडिकुलर इज हेयर आर डी थीटा, द बेस इज डी आर. So basically tangent of psi is r d theta over dr, or we can further simplify it and we can write psi to be equal to tan inverse. R ko main agar upar hi rakhun niche, kyunki is case mein r theta coordinates mein mere paas r as a function of theta ke taur pe aaya hua hota hai, so I can write it dr by d theta. So this is basically the formula which is going to be used for determining the angle psi. Jab jab aapko angle psi determine karna ho, you can determine this angle psi using this formula, which is tangent inverse r over dr by d theta at that particular instant. Now is formula se jab aap psi determine karenge, to you are going to get either psi to be a positive quantity, say positive 30 degrees aapke paas angle aa gaya, और इट कैन बी अ नेगेटिव क्वांटिटी. सपोज मैं कहता हूँ ये नेगेटिव एनी वैल्यू नेगेटिव 30 डिग्रीज आ जाते हैं. सो विद दिस फार्मूला जब आप साई की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, इट कैन बी आइदर अ पॉजिटिव क्वांटिटी और इट कैन बी आइदर अ नेगेटिव क्वांटिटी. इफ दिस साई कम्स आउट टू बी अ पॉजिटिव क्वांटिटी, पॉजिटिव क्वांटिटी का क्या मतलब है कि आपके पास जो टेंजेंशियल एक्सिस हैं वो आर एक्सिस से उतने एंगल पे काउंटर क्लॉक वाइज डायरेक्शन में जो है वो लाई करती हैं. हाउएवर If this psi comes out to be a negative quantity, तो negative quantity का क्या मतलब है कि आपकी जो tangential axis हैं, वो r axis से clockwise direction में उतने angle के ऊपर जो है वो lie करती हैं. तो based on the value of psi, आप अपनी जो tangential axis है उसका direction जो है वो define करते हैं. That's why आप जब cylindrical coordinates की बात करते हैं, तो before moving on to the free body diagram, आप सबसे पहले करते क्या हैं कि angle psi जो है वो determine करते हैं. Because unless and until आपको साई की वैल्यू पता हो कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, आप उसी हिसाब से फिर इसके कंपोनेंट्स बनाएंगे. फॉर एग्जांपल मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ. मैं आपसे कहता हूँ कि आपको फ्री बॉडी डायग्राम बनाने का कहा गया था. आपने कहा कि दिस इज योर आर एक्सेस, आपने आर एक्सेस डिफाइन की टू बी दिस एक्सेस, ये आपके पास आर एक्सेस आ गई, ये आपके पास थीटा एक्सेस आ गई. ठीक है, अब सपोज आपने रेंडमली टेंजेंशियल एक्सिस ड्रॉ की और आपने कह दिया कि ये आपका टेंजेंशियल एक्सिस है, और आपके पास कुछ फोर्स जो है, सपोज ये वाली फोर्स पी जो है वो टेंजेंशियल एक्सिस के अलॉन्ग एक्ट कर रही थी. अगर आपने टी एक्सिस को इस तरफ ड्रॉ किया है, जब आप इसके आर के अलॉन्ग कंपोनेंट्स बनाएंगे, तो आपके पास एक कंपोनेंट ये आ जाएगा आर पॉजिटिव थीटा पॉजिटिव. हाउएवर जब आप साई फाइंड करेंगे, आपके पास साई नेगेटिव क्वांटिटी आएगा. इट मीन्स के आपके पास एक्चुअली टेंजेंशियल एक्सिस जो है वो यहाँ कहीं लाई करती थी और ये फोर्स यहाँ एक्ट कर रही थी, तो इट मींस कि इसके जो कंपोनेंट्स बनेंगे आर पॉजिटिव थीटा नेगेटिव. तो ये कंपोनेंट आपने रॉन्गली
अज्यूम करके बना लिया पॉजिटिव साइड पे, अब ये एक फोर्स नहीं है, आपकी फ्रिक्शन भी एक्ट कर रही है, आपकी एन भी एक्ट कर रही है, तो अगर आपने एक्सेस गलत ली है, साई गलत कैलकुलेट किया है, तो एक्सेस गलत ली है, और उस एक्सेस गलत के हिसाब से आपका समेशन एफ आर और समेशन एफ थीटा में सारे कॉम्पोनेंट जो है वो गलत आ रहे होंगे। दैट्स वाई वंस यू आर ड्रॉइंग द फ्री बॉडी डायग्राम एंड अप्लाइंग द इक्वेशन ऑफ मोशन इन टर्म्स ऑफ सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स, द वेरी फर्स्ट स्टेप इज यू नीड टू फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड दिस एंगल साई, और अकॉर्डिंगली उस साई की वैल्यू को देखते हुए यू आर गोइंग टू ड्रॉ द फ्री बॉडी डायग्राम, के इसमें आपकी टी एक्सिस कहाँ लाई करती हैं, और उसके हिसाब से फिर आप अपनी फोर्सेस को जो है वो रिजॉल्व करेंगे। सो द फर्स्ट स्टेप इन ड्रॉइंग द फ्री बॉडी डायग्राम इन केस ऑफ इक्वेशन ऑफ मोशन सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स इज फर्स्ट ऑफ ऑल डिटरमिन दिस एंगल साई, और उसकी वैल्यू की बेस के ऊपर आपने अपनी फ्री बॉडी डायग्राम को करेक्टली जो है वो ड्रॉ करना है। ये एंगल साई हमें कहाँ से मिलेगा, ये हमें मिलेगा बाय यूजिंग द फॉर्मूला टेंजेंट साई इज आर ओवर डी आर बाई डी थीटा। पॉजिटिव वैल्यू मीन्स टेंजेंशियल एक्सिस आर एक्सिस से काउंटर क्लॉक वाइज डायरेक्शन में उतने एंगल पे लाई करती हैं, नेगेटिव वैल्यू मीन्स टेंजेंशियल एक्सिस आर एक्सिस से क्लॉक वाइज डायरेक्शन में उतने एंगल के ऊपर लाई करती हैं। इस बेसिस के ऊपर फिर आप जो है वो अपनी फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे, इक्वेशन ऑफ मोशन अप्लाई करेंगे, और जो आपकी अननोन क्वांटिटीज हैं उनको जो है वो डिटरमिन करेंगे। इज दिस पॉइंट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? सो आपने रैंडमली फ्री बॉडी डायग्राम पे जंप नहीं करने हैं, जब भी आप इक्वेशन ऑफ मोशन सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में अप्लाई कर रहे हो, काइंडली पहले आप साई फाइंड करेंगे और उसकी वैल्यू को देखते हुए आप अपनी फ्री बॉडी डायग्राम जो है वो बना रहे होंगे। अदरवाइज अगर आप रैंडम डायग्राम ड्रॉ करेंगे, मे बी आपकी टेंजेंशियल एक्सिस लाई ही दूसरी साइड पे करती हूँ, तो वो आपकी सारे कॉम्पोनेंट जो है वो गलत आ रहे होंगे जब आप समेशन एफ आर और समेशन एफ थीटा में उसको अप्लाई करेंगे। ठीक है, सो ये एक एडिशनल स्टेप है जो कि हमें करना पड़ेगा। ये स्टेप बाकी दोनों इक्वेशन ऑफ मोशन में इन्वॉल्व नहीं था, उसकी वजह क्या थी कि वहाँ जनरली हमारे पास फोर्सेस उसी कोऑर्डिनेट सिस्टम में आ रही थी, तो हमें एक कोऑर्डिनेट और दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम का एंगल आपस में डिटरमिन करने की जरूरत नहीं थी। यहाँ ऐसा नहीं है, इसलिए हमें ये एडिशनल स्टेप साई की वैल्यू जो है वो डिटरमिन करनी पड़ती है। ओके, दिस स्लाइड इज फैमिलियर टू ऑल ऑफ यू, यू आर ऑल फैमिलियर विद दिस स्लाइड, के ये वो इक्वेशन, ये वो एग्जाम्पल्स और प्रॉब्लम्स हैं जो कि हम क्लास में करेंगे। आज प्रॉब्ली हम एक या दो एग्जाम्पल्स कर रहे होंगे, और फिर रिमेनिंग एग्जाम्पल्स और कुछ प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स जो है वो हम सॉल्व करेंगे इन अवर टुमारोज क्लास, और फिर कल की क्लास में हम जो है वो अगर टाइम बचा तो वर्क एनर्जी को भी जो है वो स्टार्ट कर रहे होंगे। ओके, वन मोर थिंग विच आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन हेयर इज के सॉरी ओके आई होप के ब्लैंक स्लाइड दोबारा विजिबल है हरेक को। यस सर, चले हम उसी फिगर को कंसिडर करते हैं। मैं आपसे कहूँ कि ये आपके पास पार्टिकल है जो कि स्लॉट में मूव कर रहे, एंड दिस स्लॉट इज बीइंग गिवन टू यू एज अ हॉरिजॉन्टल स्लॉट। ठीक है, अब आपके पास इस केस में ये जो स्लॉट है ये एक हॉरिजॉन्टल स्लॉट है। हॉरिजॉन्टल स्लॉट मीन्स अगर आपके सामने लैपटॉप पड़ा हुआ है या कंप्यूटर पड़ा हुआ है, तो इसका कीबोर्ड का जो सरफेस है एक तरह से ये वो सरफेस है जिसके ऊपर ये स्लॉट बनी हुई, और ये पार्टिकल इस सरफेस में मूव कर रहा है अंडर द एक्शन ऑफ फोर्स पी। ठीक है, मैं आपसे कहता हूँ कि इस पार्टिकल की जरा फ्री बॉडी डायग्राम बनाएं और आर थीटा कोऑर्डिनेट सिस्टम के हवाले से इसकी फ्री बॉडी डायग्राम बनाएं। तो ये इसकी फोर्स पी है जो कि अभी हमने कहा था टेंजेंशियल एक्सिस के अलोंग लाई करती है। इसके अलावा आपने फिर एक्सिस सिस्टम डिफाइन किया आर और थीटा, ये आपके पास वो एक्सिस आ गई जो कि हमारे पास आर एक्सिस आई और थीटा एक्सिस आई, और अकॉर्डिंगली हमारे पास जो है वो ये एन और टी एक्सिस आ गई जो कि इससे पहले हमने कहा था एन और टी एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, आर और थीटा एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। ओके, आपके पास ये स्लॉट हॉरिजॉन्टल है, इन व्हाट डायरेक्शन द वेट वुड बी एक्टिंग with respect to this r theta plane, the motion is occurring in a horizontal plane, so what should be the direction of weight with respect to that horizontal r theta plane? Suppose downwards नहीं करेंगे यार। ठीक है, चलिए मैं इस सवाल को थोड़ा सा remodel कर देता हूँ। मैं कहता हूँ कि आपके पास एक simple x y z coordinate system है, and a particle is moving within the x y plane, ठीक है? जी। वेट किस एक्सिस के अलोंग एक्ट कर रहा होगा? वाई? नहीं यार, देखो मैं कहता हूँ आपके पास थ्री डायमेंशन प्लेन है, एक्स वाई जी तीनों एक्सिस इन्वॉल्व हैं। पार्टिकल एक्स वाई में मोशन कर रहे, वेट किस एक्सिस के अलोंग एक्ट कर रहा होगा इस सूरत में? सर नेगेटिव जेड। नेगेटिव जेड की तरफ। तो अगर आप समेशन एफ एक्स लिख रहे हैं या समेशन एफ वाई लिख रहे हैं, तो क्या उस एफ एक्स और एफ वाई में आप वेट के कंपोनेंट्स को एड करेंगे?
इस केस में नहीं सर, नहीं क्यों नहीं करेंगे, वो सेक्सेस में नहीं आ रहा, वो जेड के लॉन्ग वेट इज एक्टिंग, वेट इज एक्टिंग परपेंडिकुलर टू द एक्स वाई प्लेन, दैट्स व्हाई यू आर नॉट इंक्लूडिंग वेट इन समेशन एफएक्स और समेशन एफवाई, रादर आप समेशन एफजी जब लिखेंगे तो उसमें वेट को शामिल करेंगे, ऐसे ही है जी सर। अच्छा अब अगर मैं आपको यही कोऑर्डिनेट सिस्टम चेंज कर दूं, मैं कहूं एक्स वाई जी के अलावा ये अब जो मोशन हो रहा है वो आर थीटा जी में हो रहा है, लेकिन आपका जो आर थीटा प्लेन है दैट इज अ हॉरिजॉन्टल प्लेन, यानी ये सारे के सारा मोशन जो है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन में हो रहा है, इट मींस के आपकी आर एक्सिस भी हॉरिजॉन्टल प्लेन में होगी, थीटा एक्सिस भी हॉरिजॉन्टल प्लेन में होगी, एन और टी एक्सिस भी आपकी हॉरिजॉन्टल प्लेन में होगी, इन अदर वर्ड ये स्लॉट जो है ये आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन में भी ये स्लॉट बना हुआ है जिसमें ये पार्टिकल जो है वो मूव कर रहा है। अब इस सूरत में क्या समेशन एफ आर और समेशन एफ थीटा में आपकी फ्री बॉडी डायग्राम पे क्या हमें वेट शो करना चाहिए? सर स्लॉट तो फिक्स्ड है ना, वर्टिकल आगे ऊपर नीचे तो नहीं होगा, स्लॉट इज फिक्स्ड इन अ हॉरिजॉन्टल प्लेन जी, नहीं सर वेट नहीं काउंट होगा, तो वेट शामिल नहीं होगा, इट मींस दैट इफ आपके पास प्रॉब्लम में गिवन है दैट द पार्टिकल इज मूविंग विद इन द हॉरिजॉन्टल प्लेन, देन फॉर इक्वेशंस ऑफ समेशन एफ आर एंड समेशन एफ थीटा you should not include weight in these two equations because weight would be acting perpendicular to this r theta plane which is the horizontal plane because aapki r aur theta axis isi horizontal plane mein define hongi aur aapke paas jo hai wo weight is plane ke perpendicular act karega, that's why you should not include any component of weight in your summation fr or summation f theta axis. Is this point clear to all of you? Ji sir. सर यानी जब उसमें का हॉरिजॉन्टल है तो जो हमारे पास वेट है वो इनटू द पेज होगा या आउट ऑफ द पेज होगा? इनटू द पेज होगा। ठीक है सर। ठीक है। अच्छा अब दूसरी बात, अगर आपको क्वेश्चन में गिवन है दैट द पार्टिकल इज मूविंग इन अ वर्टिकल स्लॉट, इन दैट केस आपकी ये आर और थीटा एक्सिस जो है ये इसी वर्टिकल प्लेन में बन रही होंगी, देयरफॉर आपको अपना वेट जो है वो इन इक्वेशन में शामिल करना होगा, समेशन एफ आर वाली इक्वेशन में भी वेट का कंपोनेंट आएगा, समेशन एफ थीटा वाली इक्वेशन में भी वेट का कंपोनेंट आएगा। इन अदर वर्ड्स इफ द पार्टिकल इज मूविंग विद इन अ वर्टिकल प्लेन, जैसे कि मैं कहूं कि ये लैपटॉप की स्क्रीन आपके सामने वर्टिकल प्लेन है, ये स्लॉट भी इसी वर्टिकल प्लेन में लाई करता है, अब जब आप समेशन एफ आर और समेशन एफ थीटा लिखेंगे तो आपको वेट के भी कंपोनेंट्स आर और थीटा एक्सिस के लॉन्ग बनाने पड़ेंगे। इज दिस पॉइंट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस सर। यस सर। तो आपने क्वेश्चन को बड़े गौर से देखना है, अगर तो हॉरिजॉन्टल प्लेन में वो पार्टिकल मूव कर रहे तो समेशन एफ आर और समेशन एफ थीटा में डब्ल्यू नहीं आएगा, अगर तो वर्टिकल प्लेन में वो मूव कर रहे तो देन समेशन एफ आर और समेशन एफ थीटा में आपका वेट भी शामिल होगा। इज दिस पॉइंट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस सर। चलिए अब थोड़ा सा हम अपनी इस साइड पे वापस आए, एग्जाम्पल्स आपकी ये वाली शामिल है, प्रॉब्लम्स आपकी ये वाली शामिल है, इनमें से कुछ एग्जाम्पल हम आज सॉल्व करेंगे, आज चुके एक घंटे की क्लास है जिसमें से शायद 25 मिनट्स हो चुके हैं, बाकी जो बचा है टाइम उसमें हम एक आध एग्जाम्पल जो है वो देख लेते हैं, आसान वाली जो एग्जाम्पल है एग्जाम्पल 13-10, उसके बाद जो बाकी मुश्किल एग्जाम्पल्स और देखिए वर्टिकल प्लेन्स की प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा डिफिकल्ट होती है क्योंकि उसमें वेट भी इन्वॉल्व हो जाता है, एक एडिशनल फोर्स आ रही होती है, तो हम कोशिश करेंगे कि आपकी जो प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स हैं उसमें से कुछ हॉरिजॉन्टल और कुछ वर्टिकल प्लेन वाली इक्वेशंस के साथ जो है वो उनको हम सॉल्व करें, लेकिन वो जाहिर है कल की क्लास में होगा, आज हम एग्जाम्पल 13-10 से स्टार्ट करते हैं विच इज़ रेलिवेंट टू हॉरिजॉन्टल प्लेन। ओके, द एग्जाम्पल इज शोन टू यू, द स्टेटमेंट सेज यू हैव अ स्मूथ 0.5 kg डबल कॉलर। Now what does this word smooth indicates? Frictionless. It means that you shouldn't include friction in your analysis. So this collar is smooth. Now what does this double collar shows? Kya hota hai double collar? Sir, double collar mein ye hai ki jo ring ke upar bhi ye as a collar attach hua hai aur dusra jo rod ke upar hai wo bhi collar ye attach hua hai ek aur. Bilkul, basically aapke paas ye do collars hain aur inko darmiyan se aapne pin joint kar diye hai. अब जब आपने दरमियान से इसको छोटा सा पिन जॉइंट लगाया इनके ऊपर, तो पिन जॉइंट किस किस्म की मोशन अलाउ करता है? रोटेशन अलाउ करता है। इट मींस के आपका ये कॉलर जो है, ये जो ऊपर वाला कॉलर, ये वाला कॉलर है, इट कैन फ्रीली स्लाइड ऑन दिस आर्म ए बी, वेयर आपके पास ये जो सेकंड कॉलर है इट कैन फ्रीली स्लाइड ऑन दिस सर्कुलर रॉड। इज दिस डबल कॉलर क्लियर टू ऑल ऑफ यू? जी सर। ओके, अब हो क्या रहा है इसमें, मैं इस स्क्रीन को दोबारा साफ करता हूँ।
ओके आपके पास ये जो डबल कॉलर है इट इज फ्री टू रोटेट ऑन दिस आर्म ए बी एज वेल एज ऑन दिस सर्कुलर गाइड रॉड एज शोन टू यू इन द फिगर. नाउ दिस आर्म ए बी जो है इट इज बीइंग पिन्ड फ्रॉम दिस पॉइंट. ये जो आर्म ए बी है आपके पास ये इस पॉइंट पे पिन हुआ हुआ है विच इज पॉइंट ए. अब मुझे थोड़ा सा आप एक बात बताएं कि अगर मैं किसी एक रिजिड बॉडी को उसके किसी एक पॉइंट से पिन कर दूं, पिन मींस के ग्राउंड कर दूं, व्हाट टाइप ऑफ रोटेशन, व्हाट टाइप ऑफ मोशन इज पॉसिबल इन दैट रिजिड बॉडी? रोटेट करेगा वो, रोटेट करेगा अबाउट पॉइंट ए. सो व्हेनेवर यू पिन जॉइंट और यू व्हेनेवर यू फिक्स वन पॉइंट ऑफ अ रिजिड बॉडी the only motion which is possible in that rigid body is that of rotation about that fixed point. So agar main is arm AB ki baat karu, isko maine point A se fix kar diya, it means ke this rigid body AB can now rotate about point A in this particular fashion. Now it is given to you that this rigid body is rotating in a counterclockwise direction with a constant angular velocity of 3 radians per second. तो ये रिजिड बॉडी 3 रेडियंस पर सेकंड के साथ रोटेट कर रही है अबाउट पॉइंट ए. यहां तक पॉइंट क्लियर है देखो? क्लियर सर. अच्छा अब मेरा अगला सवाल, मैं कहता हूं कि इस आर्म ए बी के आगे मैंने एक पार्टिकल रखा हुआ है विच इज से दिस पार्टिकल शोन टू यू इन द ग्रीन कलर. नाउ ड्यू टू रोटेशन ऑफ दिस आर्म ए बी दिस आर्म वुड बी एग्जर्टिंग सम फोर्स ऑन द पार्टिकल, ऐसा ही है जी. अब अगर मैं एक और काम करूं, मैं इस पार्टिकल को एक स्लॉट में बंद कर दूं, तो इस आर्म की रोटेशन की वजह से ये पार्टिकल जो है वो स्लॉट में मूव करेगा, इजंट इट? जी सर. यस सर. सो इट मींस के हमारे पास ये जो आर्म ए बी है ये इस पार्टिकल को एक तरह से पुश कर रहा होगा स्लॉट में मूव करने के लिए, इस पे कोई ना कोई फोर्स एग्जर्ट कर रहा होगा. माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट शुड बी द डायरेक्शन ऑफ दिस फोर्स विच दिस आर्म is exerting on the particle, what should be the direction? Normal to AB. Normal to AB. So aapke paas normal to AB means basically wo ye jo aapka contacting surface hai AB aur is particle ka, iske normal wo force act karegi. So it means ke is case mein kyunki rotation us taraf hai, to this is going to be the direction of force that this arm is exerting on this particle. Ye clear ho gaya hai rekho ki ye wo force hai jo ki ye arm एग्जर्ट कर रहे इस पार्टिकल को, पुश कर रहे इस पार्टिकल को टू मूव इन द स्लॉट. इसी तरह अगर मैं आपसे कहता कि दिस ए बी इज रोटेटिंग इन अ क्लॉकवाइज डायरेक्शन रादर देन काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन, यानी इस तरफ रोटेट कर रहे, तो देन द डायरेक्शन ऑफ दिस फोर्स इज गोइंग टू बी दिस वन व्हिच इज गोइंग टू बी परपेंडिकुलर टू दिस सरफेस ए बी. ये पॉइंट क्लियर है रेक को? जी सर. So whenever a rigid body is pushing another particle or another rigid body, the direction of this force is going to be perpendicular to the contacting surface. यहाँ तो चूंकि आपके पास particle और rigid body है, तो इनका contacting surface आपके पास ये आ जाएगा और accordingly आपके पास जो है वो ये उस force का direction आ जाएगा. अब थोड़ा सा हम इस screen को दोबारा clear करते हैं और इस question को आप दोबारा गौर से पढ़ते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है. Okay, आपके पास एक स्मूथ कॉलर है 0.5 केजी का एंड इट कैन फ्रीली स्लाइड ऑन दिस आर्म ए बी एज वेल एज दिस सर्कुलर गाइड रॉड. जिस तरह अभी हमने बात की थी कि डबल कॉलर है तो वो ए बी पे भी स्लाइड कर सकते हैं और आपके पास इस सर्कुलर रॉड पे भी स्लाइड कर सकते हैं. दिस आर्म इज रोटेटिंग विद अ कॉन्स्टेंट एंगुलर वेलोसिटी ऑफ 3 रेडियंस पर सेकेंड इन अ काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन. यू नीड टू डिटर्मिन द फोर्स विच दिस आर्म एक्सर्ट्स ऑन द कॉलर at the instant when theta is 45 degrees. Motion is occurring in a horizontal plane for this particular problem. So aapke paas ye jo sare ke sara motion hai, it is occurring in a horizontal plane. I hope ke now the question is clear to all of you. Yes sir. Okay, now once the question is clear to all of you, sabse pehle free body diagram banane se pehle, although इसमें फ्री बॉडी डायग्राम मैं ना भी बनाऊं या वो साई ना भी फाइंड आउट करूं, मुझे कॉमन सेंस बता रही है कि मेरे पास यहां से लेके यहां तक जो एक्सेस आती हैं ये मेरे पास आर एक्सेस आ जाएंगी. थीटा एक्सेस मैं कैसे डिफाइन करता हूं? सर इसके परपेंडिकुलर. सो इसके परपेंडिकुलर मैंने ये वाली एक्सेस जो है वो डिफाइन कर दी थीटा एक्सेस. तो ये तो आर और थीटा एक्सेस मेरे पास आ गई है. कॉमन सेंस मुझे क्या कहती है, टेंजेंशियल एक्सेस में कैसे डिफाइन करता था? इट इज बींग defined to be the axis which is tangent to the curve at that particular instant.
इट मींस कि अगर आपके पास ये कर्व है और ये कॉलर इस इंस्टेंट पे यहाँ मौजूद है, सो ये एंगल अगर 45 है, इट मींस कि मेरे पास जो टी एक्सेस हैं वो ये वाली एक्सेस आ जाएंगी, ऐसे ही है जो ग्रीन से शो की हुई है। जी सर। अच्छा, अब अपनी इस चीज को वैलिड करने के लिए मेरे पास का मतलब क्या है कि ये टेंजेंशियल एक्सेस आर एक्सेस से किस डायरेक्शन में लाई करती हैं? नेगेटिव साई। तो मेरे पास साई की वैल्यू कितनी आनी चाहिए? 45। नेगेटिव आनी चाहिए। सो जब मैं वो फॉर्मूला अप्लाई करता हूँ जस्ट फॉर काउंटर चेक, यहाँ तो मुझे ऐसा जरूरत नहीं है, कि यहाँ तो मुझे कॉमन सेंस बता रही है कि ये 45 है, तो इट मींस कि ये एंगल भी मेरे पास 45 ही होना चाहिए। लेकिन वो फॉर्मूला क्या कहता है? साई की वैल्यू मुझे किससे मिलनी चाहिए? टेन इनवर्स आर ओवर डी आर बाय डी थीटा, ऐसा ही है। ओके, व्हाट इज आर हियर? 0.8 कॉस ऑफ थीटा। So R is 0.8 cos theta. So accordingly, what should be dr by d theta? The first derivative of R with respect to theta. Cos ka derivative kya hota hai? Minus sine. So accordingly, it would become minus 0.8 sine of theta. So once you put the value of theta to be equal to 45 degrees, you are going to get psi to be equal to minus 45 degrees. What does this negative sign shows? This negative sign shows कि आपकी जो tangential axis हैं, वो r axis से clockwise direction में lie करती हैं, rather than in a counterclockwise direction. Is this point clear to all of you? एक तरह से validate कर रहे हैं कि आपका psi जो इस formula से आ रहा है और actually आपकी t axis जो है वो एक दूसरे के consistent होनी चाहिए। Clear है? जी सर। Okay, now what should be the direction of n axis? T के perpendicular to T. T के perpendicular, and what should be its positive side? Upward. Why upward? आप normal axis को towards the center नहीं लेते थे? Yes. भूल गए क्या? Yes, sir. Yes. So normal axis always defined towards the center of curvature. So center of the curve आपकी जो है वो इस तरफ पड़ती है. So this is accordingly your n axis. Now your free body diagram can be drawn because आपके पास ये चारों एक्सेस आ गई हैं, रेडियल एक्सेस, ट्रांसवर्स एक्सेस जो एक दूसरे के 90 डिग्रीज पे हैं, टेंजेंशियल एक्सेस एंड नॉर्मल एक्सेस जो एक दूसरे के 90 डिग्रीज हैं। तो आई होप के द फोर एक्सेस आर क्लियर टू ऑल ऑफ यू। किसी को इन एक्सेस के हवाले से कोई सवाल जो पूछना चाहते हैं? सो शैल वी मूव ऑन टू द फ्री बॉडी डायग्राम नाउ? Okay, in order to draw the free body diagram, we need to isolate this double collar from its surrounding. It means ki hum iske connections ko jo hai wo remove karenge. Acha, ye double collar ke connections ko remove karke sabse pehle hame kaun si force is pe shamil karni chahiye free body diagram pe? This arm AB would be pushing this collar on this circular rod. So, एक तो वो आर्म की फोर्स है जिसको मैं एफ ए बी कह लूँ, एफ आर्म कह लूँ, जो भी कहना चाहूँ, तो वो किस डायरेक्शन में आनी चाहिए हमारी पिछली डिस्कशन के हवाले से? थीटा। So, अभी बात हुई थी कि आपके पास चूंकि ए बी इस डायरेक्शन में है, so, अगर ये इस तरफ रोटेट कर रहा है, so it means कि ये कोई फोर्स एक्ट कर रहा होगा इन दिस डायरेक्शन, और चूंकि आपके पास आर एक्सेस ये है, थीटा एक्सेस ये है, so एक तरह से ये फोर्स आपकी थीटा एक्सेस के अलोंग आएगी। तो इस थीटा एक्सिस के अलोंग आपने एक फोर्स बना ली, जिसको आपने कहा कि दिस इज फोर्स ए बी, या फोर्स ऑफ आर्म विच दिस आर्म इज एक्सर्टिंग ऑन दिस कॉलर ड्यू टू रोटेशन ऑफ द आर्म। क्लियर है ये चीज? यस सर। ओके, एनी अदर फोर्स विच यू थिंक के फ्री बॉडी डायग्राम पे आनी चाहिए? सर, कॉलर का वेट। द मोशन इज अकरिंग इन द हॉरिजॉन्टल प्लेन। So, if it is occurring in the horizontal plane, it means that the weight would be occurring perpendicular to this r theta plane. So, if it is acting perpendicular to this r theta plane, आपके free body diagram में नहीं है। flat है, इधर रहेंगे। क्या चीज़? हाँ, मतलब table के ऊपर पड़ा है बिल्कुल। यानी आपका अगर table की बात करें तो ये circular rod table के ऊपर पड़ा हुआ है। The top view से हम देख रहे हैं, ठीक है? Okay, so any other force which you want के आनी चाहिए?
व्हाट अबाउट जब आप सर्कुलर रॉड यहाँ से रिमूव करेंगे उसका क्या आएगा आपके पास? सपोर्ट रिएक्शन, सर्कुलर रॉड जब रिमूव करेंगे तो रिएक्शन फोर्स आएगी ना, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स। यस सर। चलिए मैं एक छोटी सी आपको एग्जांपल देता हूँ। मैं कहता हूँ आपके पास एक सर्कुलर रॉड है ये वाली, और इसके ऊपर आपने सिंपल एक कॉलर चढ़ाया हुआ है, ठीक है। जब आप इस कॉलर की फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं तो आप इस रॉड को रिमूव करेंगे, ऐसे ही है? अपने माइक्स को म्यूट कर दें जो ये आवाज आ रही है, वरना फिर मैं सबको म्यूट कर दूंगा। ओके, आई होप कि आवाज आ रही है सारों को। चले, अभी जैसे बात हो रही थी कि हमने डिफाइन कर दी आर एक्सेस जो कि हमारे पास इस डायरेक्शन में आ गई थी, हमारे पास थीटा एक्सेस आ गई थी विच इज इन दिस डायरेक्शन, उसके बाद हमारे पास टेंजेंशियल एक्सेस आ गई थी विच इज इन दिस डायरेक्शन, और अकॉर्डिंगली हमारे पास नॉर्मल एक्सेस आ गई थी विच इज इन दिस डायरेक्शन। उसके बाद फिर हमने कहा था कि हम जब इस आर्म की फोर्स को रिप्रेजेंट करेंगे, उसको हमने रिप्रेजेंट किया था एफ आर्म से, और वो एक्सेस थीटा एक्सेस के अलॉन्ग एक्ट करेगी। तो दिस इज एफ ओ ए जो कि या एफ ए बी या एफ आर्म जो भी आप कहना चाहें, जो कि ए बी आर्म एग्जर्ट कर रहे ऑन दिस कॉलर। दूसरा, जब आप इस कॉलर और इस सर्कुलर रॉड के कनेक्शन को रिमूव करेंगे, बात इस पे हो रही थी, तो आपको एक नॉर्मल रिएक्शन फोर्स मिलेगी दैट शुड बी एक्टिंग टूवर्ड्स द नॉर्मल एक्सिस। तो नॉर्मल एक्सिस के अलॉन्ग मैंने इस एन सी को जो है वो रिप्रेजेंट कर लिया। क्लियर है ये चीज? ये एंगल मेरे पास 45 था, तो अकॉर्डिंगली ये एंगल भी 45 होगा, ये एंगल भी मेरे पास 45 होगा। सो अब मैं करता क्या हूँ कि ये मेरे पास फ्री बॉडी डायग्राम बन गई, ये साई मैंने फाइंड आउट किया था, फ्री बॉडी डायग्राम बनाई, अप्लाइंग द इक्वेशन ऑफ मोशन अलोंग द रेडियल एक्सिस। रेडियल एक्सिस के अलोंग जब मैं इक्वेशन ऑफ मोशन अप्लाई करूंगा तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ इस आर्म वाली फोर्स के दो कॉम्पोनेंट जो आ रहे हैं उनमें से एक कॉम्पोनेंट जो है वो रेडियल एक्सिस के अलोंग एक्ट करेगा, ऐसे ही है या कोई गलत कह गया हूं मैं? सुनने और से बेसिकली आई एम अप्लाइंग समेशन एफ आर इक्वल टू एम ए आर, इट मीन्स कि मैं इस एन सी को आर और थीटा एक्सिस के अलोंग रिजोल्व करूंगा। आर एक्सिस के अलोंग इसका जो कंपोनेंट बनेगा वो नेगेटिव साइड में बन रहा है, तो मैंने यहाँ नेगेटिव साइन इंक्लूड कर दिया। सो समेशन एफ आर इक्वल टू एम ए आर, समेशन एफ थीटा की अगर मैं बात करूं तो एक ये फोर्स है जो थीटा एक्सिस के अलोंग है, और इसके अलावा एक ये एन सी का कॉम्पोनेंट है जो थीटा एक्सिस के अलोंग है नेगेटिव साइन के साथ, तो मैंने इन दोनों फोर्सेस को शामिल कर दिया एफ आर्म और एन सी अलोंग विद एम ए थीटा। सो आई होप दैट दिस इक्वेशन ऑफ मोशन इज नाउ क्लियर टू ऑल ऑफ यू। इक्वेशन ऑफ मोशन क्लियर है, बाकी कहानी काइनेमेटिक्स है। आई होप के चैप्टर 12 याद होगा आप लोगों को, आर आर डॉट आर डबल डॉट कैसे फाइंड करते थे। आर इज गिवन टू यू 0.8 cos थीटा, आर डॉट क्या आ जाएगा 0.8 sin थीटा इंटू थीटा डॉट, आर डबल डॉट क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट रूल आप दोबारा इस्तेमाल करेंगे, भूल तो नहीं गई ये चीज? क्लियर है सर, याद है, याद है, याद है। सो आप जब थीटा वाले इंस्टेंट पे ये वैल्यूज लगाएंगे आपको आर आर डॉट और आर डबल डॉट की वैल्यू मिल जाएगी। इस केस में थीटा डबल डॉट क्या होगा? थीटा इनटू थीटा डबल डॉट एक कांस्टेंट है ना, जीरो हो जाएगा। रोटेटिंग विद अ कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी ऑफ 3 रेडियंस पर सेकंड, सो दैट्स व्हाई थीटा डबल डॉट which is the angular acceleration, the first derivative of theta dot, it is going to be equal to 0. So theta double dot 0 ho jayega. Aapke paas accordingly r r dot r double dot aa gaya. ar a theta ki values aa jayegi by using these formulas jo already humne kinematics mein padhe the. ar is r double dot minus r theta dot square. a theta is r theta double dot plus 2 r dot theta dot. So ab jab ar aur a theta ki value aapko mil gayi, now you have two unknowns nc and f arm. So once you solve these two equations simultaneously, aapko dono unknowns ki value jo hai wo is instant ke liye mil jayengi. Is this point clear to all of you? Baki mathematics hai, aap kinematics apply kare, ar a theta find kare, in dono equations ko simultaneously solve kare, aapko dono unknowns ki value mil jayegi. Is this point clear to all of you? Yes sir.
हमने आसान वाली एग्जाम्पल से स्टार्ट किया क्योंकि टाइम शॉर्ट था. कल थोड़ा सा हम कॉम्प्लिकेटेड एग्जाम्पल्स देखेंगे जिसमें हो सकता है कहीं स्प्रिंग्स को भी इन्वॉल्व कर लें, कहीं हम वर्टिकल प्लेन कंसिडर कर लें, तो एडिशनल फोर्सेज आपके पास आ रही होंगी, स्प्रिंग फोर्स भी आ जाएगी, आपके पास वेट भी आ जाएगा, तो ये कॉम्प्लिकेटेड, तो ये सिस्टम मजीद थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा. बट इंशाल्लाह कल वाली क्लास में हम तफसील के साथ उन चीज़ों को डिस्कस करेंगे. सो फार इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस रेलेवेंट टू इक्वेशन ऑफ मोशन इन टर्म्स ऑफ आर थीटा कोऑर्डिनेट्स और दिस एग्जांपल 13-10 आप पूछ सकते हैं अभी.